ये है रोलीगोन टायर, जिसे विलियम एल्बी ने 1951 में बनाया था। और ये कोई नॉर्मल टायर नहीं है, ये ऐसे टायर हैं जो किसी भी जमीन या सरफेस पर चल सकते हैं। इन्हें इसलिए बनाया गया था ताकि बर्फीले सतह पर बिना किसी दिक्कत के चल सके। इन टायर में लो प्रेशर होता है, जिसकी वजह से गाड़ी का पूरा वेट टायर में बराबर डिवाइड हो जाता है। मतलब इन टायर्स को अगर हजारों किलो के ट्रक में भी लगा दें और उसे किसी इंसान के ऊपर चढ़ा दें तो भी उस इंसान को कुछ नहीं होगा, क्योंकि इसका वेट टायर के सभी भागों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है।